नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैर वफ़ियत से होंगे। आज हम बात करेंगे खमीरा बनफशा बनाने का तरीका और उसके फ़वाइद और इस्तेमाल करने का तरीका। खमीरा बनफशा खुश्की के लिए, मैदे की खुश्की के लिए, दायमी कब्ज़ के लिए और नज़ला ज़ुकाम का खुश्क हो जाना और रुक जाना। खमीरा बनफशा जो है वो कब्ज़ का बेहतरीन इलाज है। खमीरा बनफशा सीने के अमराज का इलाज है। खमीरा बनफशा के जो फ़ायदे हैं वो दिमाग को तर करता है, दिमाग को सुकून देता है। खमीरा बनफशा दिमाग को और सीने को हल्का करता है और मवाद का इखराज करता है। जो फासल मवाद है उसका इखराज करता है, अगरचे वो दिमाग में हो, सीने में हो, आंतों में हो, उसका इखराज करता है। खमीरा बनफशा बनाने का तरीका 100 ग्राम बनफशा को पानी में भिगो दें रात को। सुबह उसको जोश देकर उसमें 1 किलो कंद सफ़ेद जो है वो शामिल कर लें और उसका कवाम तैयार कर लें। खमीरा बनफशा तैयार हो जाएगा 1 किलो और 100 ग्राम की रेशो के साथ। और इसको आप महफूज कर लें। 50 ग्राम आप इस्तेमाल कर सकते हैं अरके गौ ज़ुबान के साथ। रात को भी इस्तेमाल कर सकते हैं सोते वक्त और दिन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कब्ज़ की सूरत में रात को इस्तेमाल करना है। आंतों की सफाई की सूरत में रात को सोते वक्त इस्तेमाल करना है। अगर सीने के मसाइल हैं, बलगमी मसाइल हैं, दिन में 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। खमीरा बनफशा बहुत आसान है बनाना, आप खुद तैयार कर सकते हैं। या इसके अलावा इस किस्म की दीगर मेडिसिन तैयार शुदा मंगवाने के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर 0363 16 999 0301 7955 461। इन नंबरों पर रब्ता करके पाकिस्तान और दूसरे ममालिक में हर किस्म की मेडिसिन तैयार शुदा पैकिंग में बज़रिया डाक मंगवा सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दूसरी वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम।